हेलो गाइस, दिस इज यस वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे बोया के M1 माइक की। जैसा कि आपने थंबनेल पे देखा होगा, माइक की अनबॉक्सिंग के साथ साथ साउंड टेस्ट भी करने वाले हैं। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और आप हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना जिससे हमारे आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
सो गाइस, बोया वाई M1 की जो केबल है वो लगभग 6 मीटर लंबी है और 6 मीटर काफ़ी होता है। अगर आप एक यूट्यूबर हैं या किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर वीडियो बनाते हैं तो ये 6 मीटर की केबल आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। अब हम बात करते हैं इसके 3.5 mm जैक की। हमें इसे DSLR, एंड्रॉयड, आईफोन में यूज़ करने के लिए एक अलग से कनेक्टर लगाना पड़ेगा, लेकिन आईफोन में भी यूज़ कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। सो गाइस, ये माइक मैंने फ्लिपकार्ट से 779 में परचेस किया था और अभी तक हमारी जो वीडियो शूट हो रही है वो बोया वाई M1 से ही शूट हो रही है। सो अब मैं आपको माइक निकाल कर दिखाता हूँ। ये अब हमने माइक निकाल लिया है और जैसा कि आप सुन रहे होंगे, आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंस वॉइस में समझ आ रहा होगा। सो अब मैं वापस माइक लगा देता हूँ। सो गाइस, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, लाइक कर देना, शेयर कर देना।